अरे नहीं मम्मी, आप पागल हो गई हो क्या? इतनी छोटी छोटी चीजों से क्या कर रही हो? चिंकी बेटा, मैं तेरे लिए न्यू घर बना रही हूँ। आज से तू इसी घर के अंदर रहा करेगी। अरे नहीं मम्मी, लेकिन आप घर कैसे बना पाओगे और इतना छोटे घर के अंदर मैं कैसे रहूंगी? चिंकी बेटा, तू भी तो इतनी छोटी ही है, इसलिए इस घर के अंदर तू आराम से रह लेगी। ये घर तो बहुत अच्छा बन रहा है, जल्दी से इसको पूरा बनाओ जिससे मैं इस घर के अंदर जा सकूं। चिंकी बेटा, जब तक मैं घर बना रही हूँ तब तक तू अपनी डॉल को ले आ, क्योंकि इस घर के अंदर तेरी डॉल ही तो रहेगी। अरे यार मम्मी, लेकिन आपने तो बोला था इसके अंदर मैं रहूंगी। चिंकी बेटा, इतने छोटे घर में तू नहीं रह पाएगी, इसलिए ये घर मैंने तेरी डॉल के लिए बनाया है। दोस्तों, तुमको घर अच्छा लगे तो एक लाइक सब्सक्राइब कर देना।